भाई ये देख लो, ये रही चाबी, बाइक बंद है, स्विच ऑन भी नहीं कर रहा। चलो स्विच ऑफ करके चाबी निकाल के जेब में रख ले तो आपके सामने चेक करा दे, सही है। ये हैंडल सीधा करूंगा, बाइक आगे उतारूंगा स्टैंड से तो बाइक स्टार्ट होगी, चेक करा दे, सही। ये देख, ना कोई सलफ है ना कुछ, जैसे ही उतारूंगा नीचे बाइक स्टार्ट। ये देख, ये असल में ऊपर हुई भी थी ना, इसीलिए स्टार्ट हो गई। सिस्टम डाला वैसे, बाकी लव यू हो गया, डन कर बंद कर, लोग फेक समझेंगे।